सो हेलो गाइस, कुछ दिनों पहले मैंने डॉट एंड की से कुछ प्रोडक्ट्स ऑर्डर करवाए थे जो मुझे आज रिसीव हुआ है। सो लेट्स अनबॉक्स इट। डॉट एंड की में बाय वन गेट वन फ्री सेल चला हुआ था जिसमें से मैंने ये लिया है। इसमें मुझे सबसे पहले मिला है फ्री में कुछ क्यूट से स्टिकर्स, और उसके बाद मुझे मिला है एक सनस्क्रीन और लिप बाम। सबसे पहले ये वाटरमेलन कूलिंग सनस्क्रीन और साथ में ये बैरियर रिपेयर लिप बाम। लाइक, शेयर एंड फॉलो फॉर मोर।